ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਜਰ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲਿਖਤ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਝੂਠਿਆਂ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਸੱਤਿਆ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਲਿਖਤ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਝੂਠਿਆਂ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ ਦੋ ਪੱਖ ਆਪਾਂ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਲਵਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾ ਬਾਹਰ ਮੁਖੀ ਹੈ ਜੋ ਉਠਾਨ ਕਾ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਦੂਸਰਾ ਅੰਤਰਮੁਖੀ ਪੱਖ ਜੋ ਲੁਕਾਈ ਦੇ ਭਲੇ ਹਿੱਤ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਗੋਂਦਾ ਖੱਤਰੀ ਹੋਇਆ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਸ ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਬਿਆਸ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕੰਢੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸੈਂਕੜੇ ਵਿਘੇ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਵਸੇਬਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਬੜੇ ਨੇ ਜੋ ਵਸਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਮੈਂ ਨਗਰ ਆਬਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਉਹ ਆਬਾਦ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਤਰਕ ਸਾਧ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮੋਹਰ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਈ ਕੋਟ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਸ਼ੂਕਰ ਮਿਰਗਾਚ ਕਈ ਕੋਟ ਜਖ ਕਿੰਨਰ ਪਿਸਾਚ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਸਭ ਜੂਨਾਂ ਨੇ ਦੇਰ ਆਰ ਮੈਨੀ ਮਿਲੀਅਨਸ ਏਵਲ ਨੇਚਰ ਸਪਿਰਿਟਸ ਦੇਰ ਆਰ ਮੈਨੀ ਗੋਟਸ ਕਈ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਨੇ ਕਈ ਭੈੜੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਲੀਅਨਸ ਆਰ ਯਕਸ਼ਾਸ ਇੱਥੇ ਕਈ ਯਕਸ਼ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਈ ਲਹੂ ਪੀਣੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਪਿਸਾਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਿੰਨਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਪਾਪ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਜੋ ਪ੍ਰੇਤ ਦੀ ਜੂਨੇ ਪਿਆ ਹੈ ਜੋ ਭੂਤ ਹੋ ਨਿਬੜਿਆ ਹੈ ਜੋ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰੂਹ ਜੋ ਨਜ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੱਖ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਪੱਖ ਪ੍ਰੇਤ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਬਾਣੀ ਨੇ ਕਲ ਮਹਿ ਪ੍ਰੇਤ ਜਿਨੀ ਰਾਮ ਨਾ ਪਛਾਤਾ ਸਤਯੁਗ ਪਰਮਹੰਸ ਵਿਚਾਰ ਕਲਯੁਗ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੇਤ ਉਸਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਪਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪ੍ਰੇਤ ਪਿੰਜਰ ਮਹਿ ਦੁੱਖ ਘਨੇਰੇ ਪ੍ਰੇਤ ਜੂਨੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨੇ ਧਰਮ ਰਾਏ ਕੀ ਬਾਕੀ ਲੀਜੈ ਜਿਨ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਵਿਸਾਰਾ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਭੁੱਲਿਆ ਬੰਦਾ ਧਰਮ ਰਾਜੇ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਸਦੇ ਸੰਚਿਤ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਪਾਪ ਨੇ ਉਸ ਬੁਲੰਦੇ ਨੂੰ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਲਿਖਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕਰਕੇ ਧਰਮ ਰਾਏ ਪ੍ਰੇਤਾਂ ਦੀ ਜੂਨੀ ਵਿੱਚ ਉਸਨੂੰ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਉਸਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦਾ ਰਾਈਟੀਅਸ ਜੱਜ ਆਫ ਧਰਮਾ ਸੱਚਾ ਨਿਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਰਾਜਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਖੈਰ ਗੋਂਦਾ ਖੱਤਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਮੇਰਾ ਨਗਰ ਵਸਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਦਾਤੂ ਜੀ ਬਾਬਾ ਦਾਸੂ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਨਗਰ ਵਸਾ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਹੱਥ ਹੈ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਟਿਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਗੇ ਇਹ ਪਰਖ ਸੀ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਦੌੜਾਈ ਹੈ ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਵੱਲ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ
सिर झुका दिता की हुक्म है बादशाह। महाराज कहते जाओ गोंदे खत्री दे नाल नगर वसाउणा करो। गोंदा खत्री बेनती करता है जिनी भी जमीन तुहानूं चाहीदी है वो लै लवो, नगर आबाद कर दिओ। महाराज पातशाह बाबा अमरदास गुरु अंगद साहिब दे हुक्म दे विच ब्यास दरिया दे कंडे सुमंड दे इलाके विच जांदे और अपनी अजमत विखा के करामात दिखा के लोकां दे भले हित भूतां प्रेतां दा डेरा उत्थों चुका दिंदे ने, भूतां प्रेतां दा उधार कर दिंदे ने। गुरु ग्रंथ साहिब ने इस तरह फुरमान कीता है, पस परेत मुगद पाथर को उतारै वो पशु प्रेतां नूं तार दिंदा है। परमेश्वर दे नाम दी जिहड़ी बरकत है। एक जगह महाराज होर कहिंदे ने सतगुर चरण जिन परसिया से पस प्रेत सुर नर भए। गुरु दे चरणा दा स्पर्श कोई पा लवे ना, गुरु दी हजूरी विच कोई आ जावे ओदी जून कटी जांदी है, देवता हो निपड़दा है। उत्थे जेड़ा भूत प्रेत है वह गुरु दी शरण आ जावे वो नर हो निपड़दा है, भाव मनुखा जामा प्राप्त कर लैंदा है। कहिंदे ही विल बी ट्रांसफॉर्म फ्रॉम अ बीस्ट एंड फ्रॉम अ गोस्ट इन टू एन एंजलिक बीइंग। डेमी गॉड बन जाता है, देवता बन जाता है गुरु की शरण आया, चाहे वह पशु होवे चाहे वह भूत प्रेत होवे। यह गुरु की असमत है, गुरु परमेश्वर के स्वरूप ने। इस तरह भूतां प्रेतां का उधार किया गुरु अमरदास महाराज ने ब्यास दरिया के कंडे रमणीक की जगह दे उत्ते जिथे पतन सी लोग पार लंघते सन बेड़ी राही गोइंदवाल साहब नगर वसाउणा किया है। जिमें परमेश्वर निर्गुण स्वरूप है ना, वो अखां दा विशा नहीं ते वो जिथे वसेबा करता है उन्हूं सचखंड कहिंदे ने। जो अखां दा विशा नहीं वो हर जरे विच भी समाया है पर विशेष करके वो सचखंड रहिंदा है। तुसीं आखोगे जो दिखदा नहीं वो सच किवें मन्नीए, ते बाणी कहिंदी है सच है तेरा खंड सच है ब्रह्मांड, सच खंड वसै निरंकार। चाहे वह हिरदा रूपी सच का टुकड़ा है ये भी सच खंड है, सत संगत नूं भी सच खंड किया, और जो नजरी नहीं आता निर्गुण स्वरूप का जिथे वासा है उन्हों भी सच खंड किया है। हुण अकाल पुरख के सरगुण स्वरूप गुरु अमरदास ने जो नजरी आते उन्हां दे रहण वाला सचखंड भी नजरी आ रहा है जिहदा नाम गोइंदवाल है। जे निर्गुण स्वरूप ने रहण लई सचखंड बनाया जो अखां दा विशा नहीं है, सरगुण स्वरूप अखां दा विशा है उन्हें रहण लई जिहड़ा सचखंड बनाया वह धरती ते नजरी आउंदा है, नाम है गोइंदवाल। बाणी दे ए बोल ने गोबिंदवाल, गोबिंदपुरी सम जलन तीर विपास बनायो। विपासा दे ब्यास दरिया के कंडे उत्ते गोबिंदवाल वसाउणा कीता जो गोबिंदपुरी दे सम है, जो सचखंड दे समान है। गोबिंदवाल इज द सिटी ऑफ गॉड, उत्थे खुदाया गुरु अमरदास बन के वसिया है, गुर परमेसर एको जान। उत्थे बौली साहब रची गई ते ये वचन कीता महाराज ने जिहड़ा इत्थे आके इशनान करेगा ना और परमेश्वर नूं ध्यावेगा जपजी साहब का जाप करेगा भावना दे सहत उहदी चरासी कटी जाएगी। इहदे उपर भी आपां गुरु ग्रंथ साहिब की मोहर ला दईए, नहीं तो कह दिंदे ने इह साखी
ਮੰਨਣ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ 84 ਕਿਵੇਂ ਕੱਟੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ 84 ਕੱਟੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਹ 84 ਲੱਖ ਜੂਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਾਲ ਹੈ ਇਹ ਮਿਟਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰ ਅਮਰਦਾਸ ਪਰਸੀ ਹੈ, ਅਭਾਉ ਲੱਭੈ ਗਉ ਚੁੱਕ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਦੇ ਚਰਨ ਪਰਸੇਗਾ, ਉਹਦੇ ਨਿਰਗੁਣ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਧਿਆਵੇਗਾ, ਉਹਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾਵੇਗਾ, ਅਭਾਉ ਲੱਭੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਜੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਲੱਭ ਪਵੇਗਾ। ਗਉ ਚੁੱਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ 84 ਦਾ ਗੇੜ ਮਿਟ ਜਾਵੇਗਾ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਟੀਕਾਕਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਮੀਟਿੰਗ ਵਿਦ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਲਾਰਡ ਇਜ਼ ਓਬਟੇਨ ਐਂਡ ਦਾ ਸਾਈਕਲ ਆਫ ਰੀਇਨਕਾਰਨੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਬ੍ਰੌਟ ਟੂ ਐਨ ਐਂਡ। ਆਵਾਗਮਨ ਮਿਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਖੁਦਾਇਆ ਮਿਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਦੇ ਚਰਨ ਪਰਸਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਬਾਣੀ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਸਾਖੀ ਨੂੰ ਸੱਚ ਦਰਸਾਉਂਦੀ ਹੈ ਜੋ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਹੈ। ਸੋ ਕਦੇ ਵੀ ਕੁਤਰਕ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਇਤਿਹਾਸ ਤੇ ਬਾਣੀ ਤੇ ਕਿੰਤੂ ਪਰੰਤੂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖਣੇ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦਾ ਦੋਖੀ ਬਣ ਜਾਵੇਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਪੱਕਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸੁਣ ਸਾਖੀ ਮਨ ਜਪ ਪਿਆਰ। ਮਹਾਰਾਜ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਖੀਆਂ ਸੁਣ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਆਪਣੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈ ਕੇ ਤੂੰ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਲ ਖੁਦਾਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਪਾ ਲੈ। ਸਾਖੀਆਂ ਤੋਂ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਹੀ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਾਸਿਦ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਰਸ਼ਨ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸੀ, ਪਹਿਲੇ ਪੰਗਤ ਪਾਸ਼ੇ ਸੰਗਤ। ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਆਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਲੰਗਰ ਛਕ ਲਵੇ ਜਿੱਥੇ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਦੀਵਾਨ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਵੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ। ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਲੰਗਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ। ਇੱਕੋ ਪੰਗਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਉੱਚਾ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਜਾਤ ਪਾਤ, ਕੋਈ ਵਰਣ ਵੰਡ ਜਿੱਥੇ ਗਿਣੀ ਮਿਥੀ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਲੰਗਰ ਛਕਿਆ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕਰਕੇ, ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਆਇਆ। ਲੰਗਰ ਛਕ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ, ਐਸਾ ਭੋਜਨ ਅੱਗੇ ਕਦੇ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਖੇੜੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਇਹ ਲੰਗਰ ਦਾ ਖਰਚ ਬੜਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਮੈਂ ਜਗੀਰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਲੁਕਾਈ ਦੇ ਭਲੇ ਹਿੱਤ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਸੀਂ ਲੰਗਰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ, ਦੇਖ ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਇਹ ਗੁਰੂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਹੈ। ਜੋ ਸੰਗਤ ਦੀ ਦਸਾ ਨੌਹਾਂ ਦੀ ਕਿਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਜਗੀਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਾ ਰਾਜ ਹੀ ਸਦੀਵੀ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਜਗੀਰਾਂ ਹੀ ਸਦੀਵੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਕਾ ਲੰਗਰ ਸਦੀਵੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਕਿਰਤ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਤੇ ਦਸਵੰਦ ਕੱਢਦੇ ਰਹਿਣ। ਬਾਣੀ ਦਾ ਇਹ ਫੁਰਮਾਨ ਹੈ ਨਾ, ਘਾਲ ਖਾਏ ਕਿਸ ਹੱਥੋਂ ਦੇ, ਨਾਨਕ ਰਾਹਾ ਪਛਾਣੈ ਸੇ। ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਰਤ ਕਰ, ਰੱਜ ਕੇ ਖਾ ਚੰਗਾ ਭੈਣ, ਤੇ ਜੋ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਵੇਖੀ, ਕੋਈ ਤਨ ਤੋਂ ਨੰਗਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਵਸਤਰ ਲੈ ਲਏ, ਕੋਈ ਢਿੱਡ ਤੋਂ ਭੁੱਖਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਭੋਜਨ ਛਕਾ ਦੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਲੰਗਰ ਦੀ ਪ੍ਰਥਾ ਚੱਲੀ। ਇਹ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ। ਦਇਆ ਜਾਣੈ ਜੀ ਕੀ ਕਿਸ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕਰੇ, ਸੱਚ ਤਾਂ ਪਰ ਜਾਣੀਐ ਜਾ ਸਿੱਖ ਸੱਚੀ ਲੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਇਆ ਕਰਿਆ ਕਰ ਜੀਵ ਜੰਤੂਆਂ ਤੇ,
सच्चे ईश्वर की प्राप्ति तैनू फिर होवेगी। अकबरे लंगर मुकदा नहीं, तुसी बाणी पढ़ते उत्थे जिक्र मिलता है, खाव है खर्चा है रल मिल भाई तोटना आवै वाद हो जाए ना, नाम का लंगर ही मुकदा है ना प्रतख गुरु का लंगर, भोजन प्रशादा ही इस दर तो मुकदा है। अकबर बादशाह ने फिर बेनती की, महाराज मानवता की सेवा तुसी कर रहे, मेरी भावना है, मैं कोई अपने नाम की मोहर नहीं लिखवाउन आया, भी मेरा जिक्र चले, भी मैं जगीर दिती है इस लंगर नूं चलाउन दे लई, लंगर तुहाडी कृपा नाल ही चलेगा, खुदा दा बख्शिया जो मेरे कोल है मैं उहदे विच्चों रंचक मात्र भेट करना चाहुंदा, कुछ ना कुछ सेवा विच मेरा हिस्सा पा लवो। महाराज ने उत्थे फिर अकबर नूं हुक्म कीता, कहिंदे तेरी सेवा मंजूर कर लवांगा, पर साडे वचन तैनू मनने पैण। कहिंदा जी की? गुरु साहब कहिंदे पहला तां भारत वर्ष विच जिन्ना समा तेरा राज रवे तू इस्त्रियां नू सती होके सड़न नहीं देना, सती प्रथा खत्म कर दे, कोई जबरदस्ती औरत दे पति दे मरन तो बाद उसनू ओदी चिखा दे विच नाल जला ना देवे, ये पाप करना बंद करवाओ। दूसरा, काल पिया होया है, लोकां दी आमदनी घट गई है, जो टैक्स लाउंदे हो जो मामला है वो माफ कर दिओ। अकबर ने दोवें ही बचन महाराज दे मन्ने ने, महाराज ने सेवा कबूल कीती है, महाराज दी सुपुत्री बीबी भानी जी तिन्ना दे नाम 84 पिंडां दा पटा करके दे दिता। अज जिथे श्री हरिमंदर साहब है ना, ये उही इलाका है जो अकबर ने पटा करके दिता सी। जदों तुसी बड़े बड़े हिस्टोरियंस नू पढ़ते हो ना, वो ये गल साफ लिखते ने, एम्परर अकबर वंस विजिटेड गुरु अमरदास इन गोइंदवाल एंड टुक लंच इन द लंगर वाइल ही वॉज गोइंग फ्रॉम दिल्ली टू लाहौर। दिल्ली तो लाहौर जा रहा सी, उन्हें उत्थे प्रशादा छकिया है, लंगर छकिया है, और इन्ना खेड़े विच आया, अकबर वॉज हाईली इंप्रेस्ड बाय द ट्रेडिशन ऑफ लंगर, बड़ा खुश है लंगर की मर्यादा वेख के, और खेड़े विच आके ही ग्रेंटेड लैंड इन द नेम ऑफ बीबी भानी द डॉटर ऑफ गुरु अमरदास, ये विद्वान पुरुषां लिखिया होया। खैर भाई साहब भाई नंद लाल परशियन विच भी ये बचन करते ने, फारसी दे विच कहिंदे गुरु अमरदास अजमतां दे मालक ने, उन्हां दे दर ते मेहरां दे भंडारे वरतदे ही रहिंदे ने, लंगर वरतदे ही रहिंदे ने, तोट नहीं आउंदी, सच वरतदा रहिंदा है सतसंगत अंदर, मेरा वरतदियां रहिंदियां ने, लंगर वरतदे रहिंदे ने गुरु के लंगर अंदर, सल्तनते शोयबश सुल्ताने मुमालिके हक परवरी वा मोहिते आलमे करामात गुलतरी। वो फारसी विच महापुरुष कहिंदा है, गुरु नानक तेरी तीजी पातशाही, सोयम दा मतलब है तीसरी, अश दा मतलब है तेरी, जो सारे देशां दी मालक है, भाव लोकाई दी मालक है, और महाराज मोहिते भाव घेरिया है, गुस्तरी भाव दिखा के करामात, जिसने सारी लोकाई दुनिया नूं अपनी करामात नाल घेरिया है, अपनी करामात नाल समुची लोकाई दीआं झोलियां भरन वाली पातशाही है, ये जो तीजी पातशाही है। गुरु ग्रंथ साहिब नूं पुछो की गुरु अमरदास विच करामात है ओ झोलियां भर सकण, गुरु ग्रंथ साहिब कहिंदे ने बारिज कर दाहिणे सिद्ध सनमुख मुख जो वै रिद बसै बावांग जो तीन लोकंतर मोह है। कहिंदे गुरु साहिब दे
सजे हाथ दे विच पदम है ओ रेखा है सिद्धियां उदे सनमुख हाथ जोड़ के खलोतियां रहिंदियां ने करा माना बापू दस के दी चोली परनी है केदे खाली भांडे नूं भरना है रिद्धि उदे पास वसदी है खब्बे अंग विच तिन्ना लोकां नूं मोहण वाली ये अजमत उदे पास है हृदय बस है अकहियो सोए रस तिन्ही जातो मुखो भगत पुचर है अमर गुर इतरंग रातो मस्तक निशान सचो करम कल जोड़ कर त्यायो गुरु सतगुर तिलक सर्ब इश तिन पायो जेड़ा गुरु अमरदास दे चरणा विच आ गया ओदियां सर्ब इशावां पूरियां हो गई ओ झोलियां भरन वाले ने योर ऑल डिजायर्स विल बी फुलफिल्ड तू आते सही गुरु अमरदास दे चरणा विच तैनू रिद्धियां सिद्धियां बख्श देवेगा ही गॉट ऑल द स्पिरिचुअल सुपरनैचुरल पावर्स उहदे वर्गी करामात किसे कोल है ही नहीं अयान प्रचारक समझदा मैं उहनां नूं जिहड़े स्टेज ते बह के गुरु घर अंदर कह दिंदे वी सिखी विच करामात है नहीं नहीं तुहाडी बुद्धि दी एक सीमा है गुरु असीम शक्ति दा मालक है तुसीं उहदी बाणी समझ ही नहीं सके अज तक इत्थे ते दावा कीता गया है पूरी होई करामात आप सिरजन हार है धारिया धन धन रामदास गुरजन सिरिया तिने सवारिया महाराज ते कहिंदे पूरी करामात है ये भुलेखा खा के कुछ प्रचारक कह दिंदे करामात है नहीं है सो भुलेखा नहीं रखना आ जिहड़े लखां दी गिणती विच गुरु तेग बहादुर साहिब दे दर ते नक रगड़दे हो इह कादे लई रगड़दे हो दसां कलगीधर पातशाह चंडी दी वार विच कहिंदे ने तेग बहादुर सिमरिया घर नौ निधि आवै ताए सब थाई होए सहाय क्योंकि निधियां खजाने धक्के मार मार झोली टिक जांदियां ने जिहड़ा गुरु तेग बहादुर दी शरण आ जाता है हर जगह वो सहायता करने वाले ने खैर अकबर वर्गे भी गुरु दे दर ते झुकदे रहे गोंदा खत्री जिन्ना चिर जिंदा रहा गुरु घर का सेवक बन के रहा एदा एक पालक पुत्र सी गोंदे खत्री दी मौत हो गई एदा अपना कोई पुत्र नहीं सी जो पालिया होया पुत्र सी ना उन्हें वेख्या गुरु घर चढ़ावा बड़ा चढ़ता है बौली साहब ते मथा बड़ा टिकदा है लोभ वस होया गुरु अमरदास पातशाह नूं कहिंदा महाराज रस्तां दे गड्ढे खलोते रहिंदे ने माया बड़ी चढ़दी है ये जगह साडी है धरती साडी है सरदारी इत्थे साडी है साडी जगह ते तुसी नगर वसाया है सानू कुछ ना कुछ मामला तारिया करो रेंट दिया करो पातशाह आखण लगे तेरे पिता ने जमीन गुरु घर नूं सौंपी सी ये वचन सी गोंदे खत्री दे जिन्नी जमीन चाहीदी है लै लवो तुसी इत्थे नगर वसाओ ते जो गुरु घर नूं भेट कर दिता जांदा है वो वापस नहीं लिया जांदा ये माया गुरु घर दी है संगतां दे भले लई वरती जावेगी इहदे विचों तैनूं हिस्सा नहीं मिल सकदा उन्हें पता की कीता उन्हें एक महजर नामा तैयार किया एक लिखत तैयार की कुछ अपने संगियां साथियां दे दस्तखत करवाए भी ये जगह साडी है महजरनामा लैके वो दिल्ली अकबर बादशाह दे दरबार विच गया बेनती की बादशाह साडी जमीन गुरु अमरदास पातशाह ने कब्जे विच लै लई है नगर गोइंदवाल वसाया है जमीन का मामला नहीं तार दे अकबर बादशाह सियाणा सी उहने छानबीन करवाई वो गुरु साहिब दी अजमत तो जाणू सी उहने गुरु साहिब दा सुभाअ तकिया सी वो जाणदा सी महाराज सुला कुल ने सारिआं नाल प्रेम करदे ने सब दीआं झोलीआं भरदे ने जो सरणे आवै तिस कंठ लावै वो बिरध स्वामी संदा उहनां दा सुभाअ ऐसा है जदों उहने घोख कढ़ी भी इहदे बाप गोंदे खत्री ने नगर वसाउण लई गुरु किहां नूं जगह दित्ती है महाराज ने कोई कब्जा नहीं कीता इह हुण लालच वस चढ़ावा वेख के बेईमान हो गया है
उन्हें एदा मेहजर नामा कूड़ा पलंदा समझ के दूर सुट दिता। धक्के मार के दिल्ली के दरबार चो इस निंदक नूं कढ दिता। ये बाहर मुखी पख है इस शब्द का। गुरु अर्जन साहब कहिंदे ने जेड़ा अकबर दे दरबार विच मेजरनामा लैके खत्री पेश होया सी, अकाल पुरख की बख्शिश दे सदका वह मेजरनामा रद्द हो गया। महाराज हुक्म करदे ने महजर झूठा कीतुन आप, परमात्मा ने वह लिखत आप ही झूठी पा दिती। भाई क्यों है? बाणी कहती है सतगुर पुरख अगम है जिस अंदर हर उर धारिया, सतगुर नूं अपड़ कोई ना सकई जिस वल सिरजण हारिया। गुरु परमेश्वर का स्वरूप है, परमात्मा गुरु वाल है, गुरु की पिठ नहीं लगन दिंदा।